बर्फीली रात का जादू। बर्फीली पहाड़ों और झोपड़ी। बर्फ हर तरफ छाए हुए थे। पहाड़ों से बर्फ गिर रही थी और सर्दी में सब कुछ जम गया था। एक छोटी सी झोपड़ी में लैला खांगते हुए हाथों से लकड़ियां जमा कर रही थी। रुबीना उसकी सौतेली माँ चिल्ला रही थी। रुबीना गुस्से में, लैला जल्दी करो, आज काम खत्म नहीं किया तो भूखी सुला दी। लैला हंदरी हंदर, अल्लाह मेरी माँ होती तो मुझे ऐसे कभी ट्रीट ना करती। जिंदगी का हर रोज एक सजा। रोज लैला उठती सुबह, बर्फ में पैर डुबाकर लकड़ियां लेती, पानी भरकर लाती और रुबीना के लिए खाना बनाती। रुबीना हमेशा उसे नफरत करती थी। एक दिन रुबीना ने कहा, आज तुम्हें जंगल से बर्फीली फूल लेकर देना होगा, वरना तुम्हारी सजा और बढ़ जाएगी। लैला ने सर झुका लिया, लेकिन उसका दिल में बहुत दर्द था। जंगल का सफर। लैला जंगल के अंदर चली गई। बर्फ गिर रही थी, ठंडी हवा चल रही थी, और तरफ खामोशी थी। अचानक उससे एक अजीब सी रोशनी नजर आया। एक चमकदार हिरनी सामने आ गई। बोली, लैला तुम मासूम हो, मैं तुम्हें एक राज बताती हूँ। बर्फ के पीछे एक रानी का महल छुपा हुआ है, वहाँ तुम्हें तुम्हारा नसीब मिलेगा। लैला ने हिरनी का शुक्रिया अदा किया और उसके पीछे चल पड़ी। जादू का महल। लैला एक बर्फीली पहाड़ियों के पीछे गई तो उसने देखा एक चमकता हुआ महल नजर आया। अंदर जाते ही रोशनी फैल गई और रूह सामने आ गई। रूह बोली, मैं तुम्हारी असल माँ हूँ। लैला, मेरे जाने के बाद रुबीना ने जादू करके तुम्हारा नसीब छीन लिया, मगर तुम्हारे नेक दिल ने इस महल को जगा दिया। लैला रो पड़ी। रूह ने उसके हाथ में एक रोशनी भरी छुरी पहना दी। इसे फेंकते ही तुम्हारे अंदर की रोशनी दुनिया को नजर आ जाएगी। लैला ने बदली हुई तकदीर। छुरी फेंकते ही लैला एक रोशनदार प्रिंसेस बन गई। उसके कपड़े चमक उठे। महल के सब परियां और जादू का जानवर उसके अगल बगल आ गए। एक परी बोली, अब तुम इस महल की रानी हो, तुम्हारी हुक्म के बिना कोई जुल्म नहीं होगा। रुबीना का अंजाम। रुबीना को पता चला कि लैला रानी बन गई है। उसने जादू से महल पर हमला किया, मगर जादू उस पर वापस लग गई। रुबीना बर्फ में जम गई और उसकी सारी नफरत बर्फ बन गई। लैला ने कहा, मैं नफरत से नहीं, प्यार से राज करूंगी। नई जिंदगी। बर्फीली पहाड़ियों में अब खुशियां छा गई। जुल्म चाहे जितना हो, सच्चाई और मोहब्बत ही जीतता है।